आप स्क्रीन पर समुद्र के अंदर जो खोलती हुई धुआं देख रहे हैं वो एक समुद्र में पैदा हुआ ज्वालामुखी है, जहां किसी नए टापू का निर्माण होने जा रहा है। ये वीडियो जापानीज आर्किपेलागो का है। ये ज्वालामुखी प्रशांत महासागर के बीचों बीच निकला है, जिससे जापान को बहुत ज्यादा फायदा होने वाला है। एक ज्वालामुखी अपने साथ बहुत सारे पदार्थ को लेकर आता है, जैसे कि सोना, एल्यूमिनियम और निकल जैसे बहुत ही कीमती खनिज। इसके साथ ही ज्वालामुखी से जो राख निकलती है वो बहुत ही पोषक तत्वों से भरपूर उपजाऊ मिट्टी होती है। ऐसी ही नॉलेज के लिए धनफोस्फियर परिवार का हिस्सा जरूर बने। जय हिंद।